मंडी के लोग हैं, खास करके जो काम करने वाले नौकर होते हैं ना, इनसे हमने पूछा है कि सबसे हैवी जानवर कौन सा है। अभी तक कह रहे हैं ये ब्राह्मण है, ये शमसी कैटल है। मैं आपको कैसे दिखाऊं, और आपको आइडिया हो जाएगा अभी बोर्ड से। इसकी हाइट का अंदाज़ा आप इससे लगाएं। ये जो बच्चा है दूसरा चीकू 5 फीट का है, तकरीबन 5 फीट 7 इंच का है, 8 का है। और ये मुझसे भी काफ़ी ऊंचा है। ऊंचा क्या है, अब आपके जितना ही है, ये कम से कम 5 है, 5 से ज़्यादा ही है। ये कितने माशाल्लाह जानदार है, तकरीबन 20 मन से ज़्यादा का है। और ये वाला ये इससे थोड़ा हल्का लग रहा है।